वर्षी वादने औकात में रहो पवन एक जान लेना औकात कोई से मैं हां अपन करेगा फिर का बेइज्जत कर दूंगा तुमको अब तुझे हेलो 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 सर जी बुलाओ तुम सर जी बुलाओ देखा बुलाओ सर जी सर जी सर जी सर जी सर जी मैं कौन कर हेलो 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 एक मिनट दुकान नहीं चली ये क्या दुकान तुमने बंद करा भी हां तो ठीक अच्छा तो ठीक बात तो कल देख लो तो सीसी हम गजबे नहीं करवे का के लिए हां और 10 बजे बाद 10:05 होई तैयार हम गाड़ी में डंडा कर दे हां तो पैसा काहे लिए थे तो कहां छा जो नहीं सारा गिरा होता बात तो बराबर हम कुछ काम हमने